सिंगर उत्तम राणा। अरे कोरोना का गदिया लिख जापान सिटी में जो जी कोरोना का गदिया लिख मैं तो जापान नगरी में जो जी आसी मरे रूप सिंह रो साथ उड़ती जा जोड़ी में आसी मोरे रूप सिंह रो साथ अरे मिठुड़ी बोलीरा ये संवली सुरती रामरा रूप सिंह कई दे मनुड़ा फूट दी सूरत रे लिख लिख कागदिया में तो जापाने मिलो वो लिख लिख कागदिया में जापान नगरी मिलो नींद नहीं आवे थोड़े बिन दोन लो नहीं भावे रूप सिंह थोड़े बिन धोन लोली भावे वो जद कागदिया लिख लिख में तो जापान सिटी भेजो जद कोरोना कागदिया लिख में जापान सिटी भेजो अरे रात में सुतुड़ी ने मने सपनों संतावे रात में ही सुती ने मने सपनियों संतावे आयो आयो मनियाली जंजाल वो रूप सिंह बना आयो आयो मनियाली जंजाल रूप सिंह बना जद कोरोना का गदिया में तू जापान नगरी भेजो उड़ती हवाई जहाज में भर रूप सिंह नौजो उड़ती हवाई जहाज में मोरे इनारा दा नौजो जो मैं तो बेला मेरी मोये वो मरा इंदा राजा जो वो गाँव बेला मेरी मोये मरा रूप सिंह बना संवली सूरत में मनी ढूंढ लागी लिख मिलूं कोरोड़ई कागज में मैं तो योड़वा लिख मिलूं कदे कदे घर बेगा आई दो रूप सिंह उभरी अली को थोड़ी दो मैं तो बात वो कागदियो बाटो तो मने जुर जुर याद कर जो कागदियो बाटो तो मने जुर जुर याद कर जो अरे हिचकी रयो पर हिचकी गनी अले वो मारा रूप सिंह बना घरों ने बेगाया वो हिचकी रयो पर हिचकी गनी अवे मारा रूप सिंह बनाते घरों बेगाया जो
मने याद कर दो जब मैं कोरा कागज लिख लिख मिलो रूप सिंह बना गना बगाई जो आज की रिकॉर्डिंग शिव शक्ति स्टूडियो बीकानेर रिकॉर्डिंग करता गोपाल भाई चौधरी गायक उत्तम राणा मोटई रिदम पर सोई भाई राणा मोटई ऑक्टोपेड पर स्वरूप जी राणा सियाना और खड़ताल पर रावण जी राणा देड़ोक प्रेम भाई और त्रिलोक भाई बरजन सर और इस रिकॉर्डिंग में सहयोग किया रूप सिंह जी इंदा गांव बेड़वा हाल जापान धन्यवाद कोरोना का गदिया लिख में जापान सिटी भेजो भेजो मैं उड़ती जा जुड़ी रे मोय रूप सिंह बना